जो चोर गाड़ियों को चोरी करके लेके जाते हैं, आज उनके गाड़ियों का पापड़े बनेगा। आओ देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी का लगता है। यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। मुझे पता है तेरे पास पैसे की कमी है। अगर तू चाहता है कि तुझे पैसे की कमी नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में जय श्री राम लिख देना। इस गाड़ी का तो पापड़े बन गया।